गाइज ये लड़की बॉक्सिंग सेंटर में बॉक्सिंग की अपने ट्रेनर के साथ आंख पर पट्टी बांधकर प्रैक्टिस कर रही होती है। उसी समय वहां पर आर्मी का जवान आ जाता है और खड़ा होकर प्रैक्टिस कर रही लड़की को देखने लगता है और कुछ देर बाद फौजी भाई ट्रेनर से उसके दस्ताने लेकर लड़की के साथ प्रैक्टिस करने लगता है। और जब लड़की का प्रैक्टिस का समय पूरा हो जाता है और वो अपनी आंखों से जब पट्टी हटाती है और सामने अपने पति को देखकर लड़की ने कुछ ऐसा किया जिसे देखकर आप हैरान हो जाओगे। और उसे देखने से पहले अगर आप भी भोले के भक्त हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हर हर महादेव कमेंट जरूर कर देना। और लड़की जब अपनी आंखों से पट्टी हटाती है तो सामने अपने पति को देखकर बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाती है और उसके गले से लग जाती है। आखिर क्यों अमेरिकी अदालत में लड़की ने उतारे अपने सारे कपड़े जानने के लिए इस वीडियो को देखें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।